हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ खांसी ठीक करने का घरेलू नुस्खा। इसके लिए आप लोगों को कुछ ज़्यादा नहीं करना है। इसमें जिन चीज़ों का यूज़ होगा वो सारी चीज़ें आप लोगों को किचन में ही मिल जाएंगी। तो चलिए अब बताते हैं कि ये काढ़ा कैसे तैयार करना है। किसी भी बर्तन में 1 कप से थोड़ा कम पानी ले लीजिए। उसमें 2 से 3 काली मिर्च को कूट के डाल दीजिए और छोटा सा एक अदरक का टुकड़ा भी कूट के डाल दीजिए। और फिर उस बर्तन को खौलने के लिए गैस पर बैठा दीजिए। लगभग 5 से 10 मिनट जब वो अच्छे से खौल जाए तो किसी कप या ग्लास में उसको छन्ने से छान लीजिए। और गाइस इतना खौलाइएगा उसको ताकि जो पानी है वो लगभग खौलकर आधा कप हो जाए। और उसके बाद उसको छानने के बाद उसमें लगभग 1 चम्मच गाय का घी ले लीजिए और उसमें मिलाइए। जब अच्छे से वो घी उसमें मिल जाए तो उसको धीरे धीरे फूंक फूंक के जैसे चाय पिया जाता है वैसे पीजिए। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि खाना खाने के लगभग आधा घंटा या 40 मिनट के बाद ही आपको ये काढ़ा लेना है। और ये काढ़ा फ्रेंड्स ज़्यादा नहीं लेना है, बस 2 से 3 टाइम लेना है। जैसे सुबह आपने नाश्ता कर लिया तो उसके लगभग आधे घंटे या 40 मिनट के बाद आप ये काढ़ा ले सकते हैं। और जब सुबह लीजिएगा तो उसके बाद रात को लीजिएगा। रात को फिर खाना खाने के बाद लगभग आधे घंटे से 40 मिनट बाद आपको ये लेना है। और बस ऐसे ही 2 से 3 टाइम आप ये लीजिएगा गाइस, आप लोगों का खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये बिल्कुल घरेलू नुस्खा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई ख़राबी नहीं करेगा। आप लोगों को खुद ही फील होगा कि ये बहुत ही एक अच्छा नुस्खा है। ठीक है गाइस, आप लोग ट्राई कीजिए और फिर प्लीज़ मुझे बताइएगा कि ये नुस्खा आप लोगों के लिए लाभप्रद रहा या नहीं। और गाइस प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।